ये सुबह 4:45 बजे का हुआ है। डायरेक्टली सडनली पेड़ आके गाड़ी के ऊपर गिर गया। मतलब आके गाड़ी मेरा पार्किंग में खड़ा था, पेड़ डायरेक्टली गाड़ी के ऊपर गिर गया। मेरा ड्राइवर सोया हुआ था। उनको सुबह यहाँ के लोकल पब्लिक ने कांच खोल के उनको बाहर निकाला। तुमको लगा क्या? मेरे ड्राइवर के राइट साइड से शोल्डर में लगा हुआ है। अभी मैं गवर्नमेंट को सिर्फ इतना दरखास्त कर रहा था कि मेरा इतना नुकसान हो चुका है, गवर्नमेंट कुछ तो मुझे सहायता करे। पानी बहुत भरा है, उधर नी तक भरा है। जितने भी टैक्सी वैक्सीज आ रहे हैं सब कपड़े भिगा के जा रहे हैं। एंड देयर इज नो मैनहोल्स राइट देयर कि जो सब पानी निकाल सकते हैं, और सब बंद हो गए मैनहोल्स। और जिधर भी उतने भी अटेंडीज है वो भी खड़े हैं, सिर्फ कुछ हेल्प नहीं है। कैसे हम लोग कॉलेज जा रहे हैं हम लोग को ये मालूम है। आई जस्ट थिंक कि जो भी इतना सब स्टोरेज वेरेज तुम लोग ने बनाया है, सब वो जितना हो सके उतना अच्छा कर सकते हैं।